हेलो माय डियर फ्रेंड्स। आज मेरे एक व्यूअर ने कमेंट में कहा है कि आप स्नीजिंग चैलेंज वीडियो बनाएं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। वैसे तो मैं ये चैलेंज फर्स्ट टाइम करने जा रही हूँ। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में नेक्स्ट चैलेंज के बारे में बताएं। थैंक यू। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैं माचिस की स्टिक निकाल लेती हूँ। मैंने स्टिक निकाल ली है। अब अपने नाक में डालने की कोशिश करती हूँ कि मुझे छींक आएगी या नहीं। ये भी तो डर लग रहा है कहीं नाक में ना लग जाए। गुदगुदी तो हो रही है पर छींक नहीं आ रही। वैसे मुझे छींक कम ही आती हैं, पर ट्राई करते नेक्स्ट कि आएगी या नहीं आएगी। डर भी लग रहा है कहीं लग ना जाए। गुदगुदी हो रही है पर मुझे इससे छींक नहीं आ रही। एक बार और ट्राई करते हैं। मुझे छींक नहीं आ रही, सही बताऊँ मैं स्टिक से। एक बार लास्ट ट्राई करते हैं इससे, फिर दूसरा कुछ ट्राई करेंगे। आई पर ज़्यादा जोर वाली नहीं आई, पर छींक आई, थोड़ी सी आई। एक बार ट्राई करते दोबारा इससे कि आएगी असली वाली छींक जो होती है, जो आंखों पे पानी निकाल देती है। नहीं, और नहीं आ रही मुझे इससे। डर भी लग रहा है कहीं ये लग ना जाए नाक में। अब हम अपने छोटे से पाउडर के अब हम छोटे से पाउडर के इस बॉक्स से ट्राई करते हैं। अब थोड़ा पाउडर नाक में डालने की कोशिश करते हैं कि क्या होता है। इसको सूंघने की कोशिश करते हैं कि भाई छींक आएगी या नहीं आएगी। पाउडर की खुशबू खुशबू नाक में जा रही है मेरे। नाक में तो पाउडर घुस गया पर छींक नहीं आ रही अभी भी। अभी दूसरे कोशिश करते हैं, इससे आएगी क्या। एक बार और ट्राई करते हैं मेरे फ्रेंड्स। नाक में के अंदर घुस गया, वो गले में भी घुस गया साथ में। खुशबू तो जा रही हो, नाक पे भी लग गया सारा। मुझे छींक नहीं आ रही माय डियर फ्रेंड्स। आई एम सॉरी, मैंने कोशिश करी पर मुझे छींक नहीं आई। बस थोड़ी सी स्टार्टिंग में आके रह गई। लास्ट ट्राई और करते हैं एक बार, आएगी या नहीं आएगी। बस लास्ट मेरे नाक के अंदर घुस गया और सारे गले में घुस गया ये पाउडर। नाक पे लग रहा है। इस बार आई छींक।
नाक के अंदर ज़्यादा ही जा चुका है मेरे, खुजली हो रही बहुत बुरी तरह से। सॉरी माय डियर फ्रेंड्स, अब इसकी वजह से मेरे छींक आई तो साथ में कान के पर्दे भी बंद हो गए। सो मैंने कोशिश करी अपना ये चैलेंज कंप्लीट करने की। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू।